हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल सिंपल क्रिएशन बाय अनीता सिंह। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप किस तरीके से पैर वाली मशीन को चला सकते हैं। ये वीडियो जो है स्पेशली बिगनर्स के लिए है जो अभी नए नए मशीन चलाना सीख रहे हैं। किन किन बातों का आपको मशीन चलाने में ध्यान रखना चाहिए वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगी। तो ये हाईली रिक्वेस्टेड वीडियो थी बाय रेयान सान है, उनकी रिक्वेस्ट आ रही थी काफ़ी, और उससे पहले भी काफ़ी व्यूअर्स की रिक्वेस्ट आई थी तो मैं बना नहीं पाई थी। तो अभी मैं आपके लिए ट्यूटोरियल लेके आई हूँ। आई होप ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये हमारी मशीन है गाइज़, ये बड़ी मशीन है और इसी तरीके से छोटी मशीन आती है। बेसिकली हमें मशीन को ऑपरेट करना सीखना है। तो ये हमारी मशीन है, इस तरीके से ये व्हील है, यहाँ पे ये गैप होता है जिसमें ये डोरी यहाँ पे इस तरीके से फंसी हुई है और नीचे आके इस व्हील में ये यहाँ पर ये डोरी इस तरीके से लगी हुई है। जब हम इसे घुमाते हैं तो ये इस तरीके से चलती है, ठीक है। और ये है हमारा नीडल, ठीक है। और ये लिफ्टर है जिससे हम प्रेशर फुट को ऊपर और नीचे करते हैं। गाइस, जब भी आप मशीन चलाना सीखते हैं तो सबसे पहले हमें यहाँ पे रील नहीं लगानी है, इस पे रील लगती है तो हमें रील नहीं लगानी है, इसको ब्लैंक छोड़ना है। और यहाँ पे किसी तरीके के कोई भी थ्रेड वगैरह नहीं होना चाहिए। ये जो पीछे से हमारा लिफ्टर है फुटर को ऊपर नीचे करने वाला, इससे हमें इसको ऊपर कर लेना है, ठीक है। ये इस तरीके से नीचे नहीं होना चाहिए, नीचे की तरफ नहीं होना चाहिए, इसे आपको ऊपर उठा के रखना है, ओके। और अब ये जो हमारा व्हील है इसको आपको इस तरफ से, ठीक है, आपको अपनी तरफ घुमाना है। इसको बैक साइड में नहीं करना, अगर आप बैक साइड में करेंगे तो आपका जो कपड़ा है वो आपकी तरफ आ जाएगा, ठीक है। तो आपको इसे अपनी तरफ घुमाना है। अब जो नीचे हमारा पायदान है मशीन का, उसको हम देखेंगे कि ये दोनों एक साथ कैसे काम करते हैं। तो ये हमारी मशीन का व्हील है। आपको मशीन का जो व्हील है वो इस तरीके से घुमाना है, अपनी तरफ को घुमाना है, इसको बैक रिवर्स में नहीं लेके जाना, ठीक है। और ये नीचे पायदान है, तो जब आप मशीन को चलाएंगे तो आपको एक पैर आपको इस तरीके से रखना है, दूसरा पैर आपको इस तरह से रखना है। तो इससे बाहर नहीं रखना है आपको, बिल्कुल। ये जो हमारा किनारा है यहाँ पे, ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पे इस तरीके से किनारे में हमको पैर रखना है। एक ऊपर की तरफ बैलेंस बना के रखेंगे और एक इस तरीके से बैलेंस बना के रखेंगे, ठीक है। और उसके बाद ये हमारा व्हील है, ठीक है, मशीन का, इसको हमें अपनी तरफ इस तरीके से घुमाना है। तो इसे हम यहाँ पे धीरे धीरे घुमाएंगे, ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पे इस तरीके से धीरे धीरे घुमाते जाना है और इसको छोड़ देना है। तो आपका जो पैर है वो ऑटोमेटिक इसके अकॉर्डिंग चलने लग जाएगा और आपकी जो मशीन है वो बिल्कुल ठीक ठाक से चलेगी, ठीक है। तो धीरे धीरे आप अपनी स्पीड को बढ़ा सकते हैं। हाथ का इस्तेमाल कर सकते हैं आप इसे स्टॉप करने के लिए, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने इसको फुटर को ऊपर की तरफ करा हुआ है। फुटर आपका ऊपर होना चाहिए। तो आपको पहले फैब्रिक का यूज नहीं करना है, सिंपली आपको ऐसे ही खाली मशीन चलानी है ताकि आपका जो बैलेंस है वो पैडल पे अच्छी तरीके से बन जाए। तो बहुत ही इजी है। एक बार जब आपका बैलेंस पायदान पर अच्छे से बैठ जाएगा उसके बाद आपको फैब्रिक पर प्रैक्टिस करनी है। बट इसमें भी आपको पहले रील लगाने की जरूरत नहीं है, आप प्लेन कपड़ा लें और प्लेन कपड़े पर प्रैक्टिस करें, ठीक है। तो कपड़ा अगर आप डबल लेंगे तो ज़्यादा बेटर होगा। तो इस तरीके से आप फैब्रिक ले लें और इस तरीके से आपको रखना है, ठीक है। ये हमारा फुटर है, फुटर के एक पैर के बराबर इस तरीके से रखना है आपको, ओके। और सिंपली आप इस तरीके से चला के निकालें तो आपको कपड़े का जो बैलेंस है वो समझ में आएगा। आपको पहले धीरे धीरे मशीन को चलाना है इस तरीके से, ठीक है। इस तरीके से आप चलाएंगे तो आप देख सकते हैं कि ये जो कपड़ा है हमारा आगे की तरफ खिसकता जा रहा है, ठीक है। तो ये हमारा आगे की तरफ खिसका है। अब मैं आपको बताती हूँ, जब आप इस व्हील को अपोजिट साइड करेंगे अपने, तो ये जो आपका फैब्रिक है वो किस तरफ जाएगा, ठीक है। तो इसको आप देखिए यहाँ पे, इसको हम यहाँ पे उल्टी तरफ घुमा रहे हैं तो आपका जो पायदान है वो भी इसी तरफ चलेगा। तो ये कपड़ा देखिए आगे की तरफ नहीं ले रहा है, यहीं पे इसको स्टॉप कर रहे हैं,
इसको हम यहाँ पे फंसा के भी देख लेते हैं। तो ये देखिए, ये कपड़ा आपका इस तरफ फेंकेगा, आगे नहीं लेके जाएगा। अब इसको हम यहाँ पे बैक साइड में रखेंगे। तो ये देखिए, देख सकते हैं यहाँ पे क्या हो रहा है। ठीक है, तो ये हमारा रॉन्ग साइड है, इस तरीके से हमें नहीं चलाना है। एक बार खाली कपड़े पर प्रैक्टिस करने के बाद आप इस तरीके से लाइन ड्रॉ कर लें। तो इस तरीके से आपको ये सारी लाइनें यहाँ पे ड्रॉ कर लेनी है और इसी के ऊपर आपको स्टिच लगाना है। इस तरीके से आपको ये लाइन ड्रॉ कर लेनी है और कोई भी कंट्रास्ट कलर का आप थ्रेड यूज कर लें ताकि आपको क्लियरली विजिबल हो, आपको समझ में आ सके कि आपकी सिलाई कैसे जा रही है। ठीक है, तो आपको सीधे मार्किंग पर स्टिच करनी है और कहीं भी नहीं देखना है। ठीक है, तो इस तरीके से आपको ये स्टिच लानी है। व्हील को आगे की तरफ अपनी तरफ घुमाना है और धीरे धीरे आप लेके आएंगे। धीरे धीरे घुमाएंगे तो आपका जो पैर है वो बैलेंस होगा, आपको नीचे समझ में आएगा। ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पे इस तरीके से पैर को रखना है और धीरे धीरे चलाते जाना है। जल्दी नहीं चलाना है आपको, धीरे धीरे चलाना है। और जब आपका धागा यहाँ तक निकल जाए, आपको बिल्कुल छोटे में कट नहीं करना है, धागे को आगे तक लेके जाना है। ठीक है, इस तरीके से लेके जाना है और उसके बाद आपको ये कट करना है। आपको धागे को इतना लंबा छोड़ते हुए कट करना है। इससे होगा ये कि आपका ये जो धागा है नीडल से बार बार निकलेगा नहीं, आगे की तरफ ये फिक्स हो जाएगा। ठीक है, तो अगेन हम यहाँ पर इसको इस तरीके से रखेंगे और इस पे स्टिच लगाएंगे। तो धीरे धीरे आपको करके लेके आना है। ठीक है, इस तरीके से हल्का आगे की तरफ छोड़ते हुए आपको धागे को कट करना है। अगर बिल्कुल पॉइंट से कट करेंगे तो आपकी जो स्टिच है वो थोड़ी खुल सकती है। ठीक है, अभी मैं आपको बताऊंगी कि आप लॉक किस तरीके से लगा सकते हैं। तो अगेन हम इस तरीके से अपनी तरफ व्हील को घुमाएंगे। ठीक है, अब इस पॉइंट पे आने के बाद अगर आपको अपने टांके को पक्का करना है, स्टिच लगानी है, जिसे हम बोलते हैं कि गांठ लगानी है, तो उसे आपको किस तरीके से लगाना है। इस तरीके से यहाँ पर हैंडल आता है ऊपर नीचे करने का। ठीक है, तो इससे ये जो आपकी स्टिच है वो आगे पीछे होती है। आपको व्हील को इतना हल्का सा घुमाना है और इसको इस तरीके से प्रेशर करते हुए आगे पीछे कर देना है। ठीक है, नीचे आपको पैडल चलता रहना चाहिए, तभी यह जो आपकी स्टिच है वो आगे पीछे होगी। तो यहाँ पे ये जो आपका टाका है वो फिक्स हो जाएगा, वो खुलेगा नहीं। ठीक है, मैं आपको एक सिलाई और लगा के दिखा देती हूँ। देखिए, यहाँ तक आने के बाद हम इसको यहाँ पे रिवर्स करेंगे, नीचे की तरफ इस तरीके से दबाएंगे और आगे पीछे पैडल करेंगे। तो इससे क्या है, जो यहाँ पे हमारी टांका जो है वो पक्का हो जाएगा। ठीक है, आपको ज्यादा नहीं करना है, सिर्फ 2 से 3 बार करना है, इससे ज्यादा नहीं करना है। अदरवाइज आपकी जो सिलाई इतनी पक्की हो जाएगी कि अगर आपको खोलना पड़े तो आपका जो सूट है या कपड़ा है वो कट भी सकता है। ठीक है, तो इस तरीके से आपको ये प्रैक्टिस करनी है। एक बार जब आप स्ट्रेट स्टिच लगाना सीख जाएंगे, उसके बाद आप इस तरीके से सर्कल बनाएंगे और इस सर्कल पर प्रैक्टिस करेंगे। ठीक है, उससे आपको और भी ज्यादा अच्छा प्रैक्टिस होगा मशीन को चलाने में। तो इसे हम यहाँ पे देखेंगे, इस तरीके से आपको पॉइंट लेना है और ऐसे गोल घुमाते जाना है। अगर आपका जो कपड़ा है वो थोड़ा मोटा रहेगा तो आपको स्टिच सीखने में और भी ज्यादा आसानी होगी। ठीक है, तो ये आपको पूरे कपड़े में कर लेना है, जितना भी आपके पास फैब्रिक होगा उसको कर लेना है।
अगर हाथ से कर सकते हैं तो ठीक है, अदरवाइज आप प्रकार का इस्तेमाल भी कर सकते हैं इस तरीके से शेप लेने के लिए। तो आपको जो स्टिच है इस पॉइंट पर रखनी है, इस तरीके से फैब्रिक को लेके जाना है, हल्का हल्का घुमाते हुए अंदर की तरफ लेके आ जाएंगे और इस तरीके से आपको यहाँ पे रखना है। तो रखते वक्त आपको ये देखना है कि आपका जो धागा है वो थोड़ा बड़ा होना चाहिए, अदरवाइज आपका ये नीडल से बाहर की तरफ आ जाएगा और इस तरीके से फुटर के नीचे से बाहर की तरफ निकाल देना है इसको। ठीक है, अब यहाँ इस पॉइंट पे रखते हुए हम हल्का हल्का स्टिच लेके आएंगे। तो जहां पे ये राउंड आ रहा है वहां पे इस तरीके से आपको पीछे पैडल को उठा लेना है और उसके बाद फैब्रिक को टर्न करना है। अगर नीचे से आपका हैंडल है, पैर फुटर है नीचे उठाने के लिए, तो आप नीचे से इस्तेमाल कर सकते हैं और नहीं है तो इस तरीके से हाथ से उठा सकते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से लाना है, हल्का हल्का घुमाते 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 आपको इस तरीके से घुमाते जाना है। एक बार प्रैक्टिस हो जाएगी तो आपको ज्यादा उठाने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी फुटर को। ठीक है, जिस पॉइंट पे आपका वो खत्म हो रहा है वहां पे आपको इस तरीके से उठा के हल्का सा घुमा लेना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से धीरे धीरे मैं लेके आ रही हूँ। इस तरीके से आपको अपने हाथों का बैलेंस बना के रखना है। ठीक है, जैसे मैंने रखा हुआ है इस तरीके से आप हाथ रखेंगे तो इजीली आपका मूव होता जाएगा। यहाँ पे धागा खत्म हो गया है तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इस तरीके से स्टिच आपको लगा लेनी है। एक बार जब प्रैक्टिस हो जाएगी आपको तो आप आराम से बिना फुटर उठाए भी इस राउंड सर्कल को बना सकते हैं। ठीक है, तो ये था आज का ट्यूटोरियल। आई होप कि आपके लिए बहुत ही यूजफुल हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। अभी के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।